बहराइच में 700 साल पुरानी लक्कड़ शाह बाबा की मजार को बुलडोजर से गिरा दिया गया है। इस मजार के अलावा चमन शाह, भंवर शाह और शहनशाह बाबा की मजार भी गिराई गई है। कतरनिया घाट जंगल में बनी ये तीनों मजारें भी 100 साल से ज्यादा पुरानी बताई जा रही हैं। मंगलवार को सीएम योगी को बहराइच आना है, इससे 2 दिन पहले ही बुलडोजर की कार्रवाई की गई है। लक्कड़ शाह बाबा मजार प्रबंधक समिति के अध्यक्ष रईस अहमद ने इस फैसले का विरोध करते हुए कहा कि ये दरगाह हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक। मेले में यहाँ पर दोनों धर्मों के लोग आते थे। इस स्थल से सभी की आस्था जुड़ी है। मेले में यहाँ पर 40% मुस्लिम और 60% हिंदू लोग आते थे।